नमस्कार, अंजू आयुर्वेदा टिप्स में आपका स्वागत है। आज हम आपको खांसी के लिए एक खास प्रयोग बताने जा रहे हैं। हालांकि हमने अपने पहले वाले वीडियो में हल्दी गुड़ का एक अद्भुत प्रयोग बताया था, वो एक चमत्कारिक प्रयोग है। और आज हम आपको ऐसे ही दूसरा असरदार प्रयोग केवल तुलसी का बताने जा रहे हैं। जो केवल तुलसी का खांसी के लिए कैसे प्रयोग करें, वो आज हम आपको बताएंगे। ये दोनों ही प्रयोग बेहद असरदार है। आप दोनों में से कोई भी आजमा सकते हैं। तो आइए, भयंकर सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी या गले में कफ फंसा हुआ हो, उसके लिए केवल तुलसी का काढ़ा बेहद असरदार है, जो हम आपको अभी काढ़ा बनाने की विधि बताएंगे। ये देखिए, हमने तुलसी को अच्छे से कूट लिया है, डंडी से ही तुलसी को पूरा कूट लिया है। आपको पूरा एक मुट्ठी तुलसी लेना है एक बार में। उसके बाद इसको ऐसे टोप में डाल के 1 गिलास पानी के साथ धीमी आंच पे उबालना है। काढ़े को ढक के उबालना है। देखिए, एक मुट्ठी तुलसी को उबालने के बाद जब ये इतना सा बचता है, यानी कि चौथाई हिस्सा 1 गिलास का, तो अब ये काढ़ा पीने के लिए तैयार है। इस काढ़े को सुबह शाम दोनों टाइम खाली पेट चाय की तरह रोगी को पिला देना है। फिर उसके 1 घंटे बाद तक पानी बिल्कुल भी नहीं देना है। याद रखें, काढ़ा देने के 1 घंटे बाद तक पानी बिल्कुल भी ना पिए, नहीं तो ये काढ़ा बिल्कुल भी असर नहीं करेगा। इस तरह सुबह शाम 4-5 दिन देने से चाहे कितनी भी भयंकर खांसी क्यों ना हो, जो खांसी किसी से भी ठीक ना होती हो, वो इस काढ़े से ज़रूर ठीक होगी, पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। ये मेरा बहुत बार आजमाया हुआ नुस्खा है। मेरे घर में या जान पहचान में किसी को भी खांसी होने पे हमने ये दोनों प्रयोग को 2 बार आजमाया है। हल्दी गुड़ और तुलसी वाला दोनों बहुत ही असरदार है। कृपया भयंकर खांसी से छुटकारा पाने के लिए आप भी इन दोनों नुस्खों में से कोई एक प्रयोग तो ज़रूर आजमाएं। धन्यवाद।